हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आशा करता हूं आप सब बिल्कुल स्वस्थ होंगे, बिल्कुल फिट होंगे। दोस्तों आज एक और वीडियो लेकर के आपके सामने आ गया हूं। आप ये टेबल पे देख सकते हैं, ये हाई स्पीड 24 इंची का सीलिंग फ़ैन है। तो इसमें काफ़ी आवाज़ आ रहा है, बहुत ही ज़्यादा इसमें बुरी तरीके से इसका साउंड इसमें आ रहा है। तो मैं आपको चला करके आपको साउंड चेक करा दूँगा। तो वीडियो में बने रहिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और जब भी आपके पंखे में आवाज़ आ जाता है तो किस तरीके से आपको दूर करना है और इसको खोलते हैं, इसमें क्या परेशानी है, खोलने के बाद इसमें पता चल जाएगा। कई बार इसमें सापट कट जाता है, बैरिंग कट जाता है, तो इसमें जो भी दिक्कत होगी हम सब दूर करेंगे। तो चलिए पहले पंखड़ी खोल लेते हैं और इस पंख खोलने के बाद आपको चला करके आपको साउंड बिल्कुल प्रॉपर सुनाएंगे। इसके बाद आप इसको हम रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए दोस्तों। अब वीडियो को पूरा देखिए और अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरीके से बनाए रखिएगा। और अपना सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर दीजिएगा कि आपको किस तरीके का वीडियो पसंद है। आपको जिस तरीके का वीडियो पसंद हो हम आपके लिए लेकर के बिल्कुल हाजिर हो जाएंगे। तो चलिए इसको पहले आपको साउंड सुना देता हूँ, क्योंकि पंखा बिल्कुल चालू है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ साउंड आ रहा है। और इतनी बुरी तरीके से साउंड आ रहा है दोस्तों कि आप वहाँ पे 2 सेकंड नहीं बैठ सकते। जिस कमरे में लगा था आसपास के 2-3 कमरे के लोग सो नहीं पा रहे थे। चलिए इसको मैं आपको चला के इसका साउंड सुना देता हूँ आपको, तो ध्यान से सुनिए। इसके बाद इसको हम रिपेयर करेंगे। चलिए इसको प्लग में लगाते हैं और आपको साउंड सुनवाते हैं। आप ध्यान दीजिएगा। तो ये आपने देखा दोस्तों, इसमें कितनी बुरी तरीके से साउंड आ रहा है। आप ये सोच करके देखिए, इमेजिन करके देख लीजिए, माइक में जब इतना साउंड है तो सामने कितना ज़्यादा साउंड हो सकता है। ऐसा लग रहा है जैसे कान फाड़ दे, इतना साउंड ज़्यादा इसमें आ रहा है। अब चलिए इसको खोल लेते हैं। खोल करके इसमें देखते हैं तो इसकी जो है ना बैरिंग वगैरह की साउंड इसमें है, क्योंकि बैरिंग बिल्कुल फ्री है, मतलब बैरिंग इसकी कटी हुई नहीं है, क्योंकि जाम बिल्कुल नहीं है। अब चलिए खोल करके इसको पंखा को खोलने का तरीका आपको बताएंगे और इसकी बैरिंग को ग्रीसिंग करेंगे। तो पहले इसको खोल लेते हैं। तो दोस्तों इसको खोलने का तरीका आप ये देख लीजिए किस तरीके से इसको खोलना है। खोलने के समय आपको बिल्कुल इसमें चोट नहीं मारना है। अगर आप चोट मारेंगे तो आपका पेपर झड़ जाएगा, फिर आपकी वाइंडिंग ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको 2 पेचकस की मदद लेनी होगी। एक पेचकस से पहले साइड में थोड़ा सा फंसा करके प्रेस करेंगे तो जगह बन जाएगी। इसके बाद दोनों साइड आपको पेचकस लगाना है। तो देखिए आप किस तरीके से लगाना है। सेम आपको इसी तरीके से अपने पंखे में कर लेना है, ताकि आपके 2 पैसे बचा सकते हैं, आप खुद से ग्रीसिंग कर सकते हैं। तो ये इसको प्रेस करते हैं। तो ये देखिए एक साइड से हल्का हल्का जगह बना के इसके बाद प्रेस बराबर उठा लें। ये देखिए तो इस तरीके से आप खोल सकते हैं। यहाँ देखिए ये नीचे की बैरिंग बिल्कुल सूख चुकी है, ये बहुत ज़्यादा इसमें साउंड आ रहा है। तो हम आज बैरिंग चेंज नहीं करने वाले हैं, सिर्फ ग्रीसिंग करेंगे। आपको ग्रीसिंग करना सिखाएंगे दोस्तों, क्योंकि वाइंडिंग करना आपको मैं दिखा चुका हूँ, बैरिंग भी चेंज करने की हमने वीडियो अपलोड कर दी है। अब ग्रीसिंग मैं आपको बता दूं ताकि आप भी ग्रीसिंग कर सकते हैं। तो इसके ग्रीसिंग करने के लिए आप बैरिंग के देखिए साइड में जो कैप लगा हुआ है, इसको आप टेस्टर की मदद से आप इसे खोल लें। अब खोल करके इसके बाद इसको अच्छी तरीके से इसमें ग्रीस भर दें। तो हम नीचे भी इसको खोलने की कोशिश करते हैं दोस्तों, लेकिन वो उसमें उतनी आवाज़ नहीं आ रही है, तो हम उसको खोलेंगे नहीं, कोशिश करते हैं अगर खुल जाएगी तो ग्रीस भर देंगे। तो इसको पीछे वाला आपको कवर खोलने के लिए आपको यहाँ सापट वगैरह हो, पतला सा हो, उससे आप चोट मार दीजिए कवर पे तो बाहर निकल जाता है। तो चलिए इसको ये हमारे पास मोटर की सिलाई है पतली सी, तो इससे हम चोट मारेंगे हल्का, ताकि हमारे स्टेटस के ऊपर चोट ना पड़े। तो यहाँ पे चोट मार के देख लेते हैं। तो दोस्तों चोट मारने से ही हमारा खुला नहीं, क्योंकि बैरिंग बहुत ज़्यादा टाइट है। हल्का सा केबल बाहर आया था लेकिन नहीं खुल रहा था, पेपर झड़ने का चांसेस था, तो हमने छोड़ दिया उसको। अब इसमें हम ऊपर से तेल ही डाल देंगे अभी, क्योंकि अगर उसको हम ज़्यादा चोट मारेंगे तो हमारा बाइंडिंग ख़राब हो जाएगा। तो ऐसा हम नहीं करना है, क्योंकि कस्टमर को हमने बता दिया है
क्योंकि ऊपर वाला वायरिंग वैसे चल जाएगा। तो थोड़ा सा हम मोबिल ऑयल डाल देते हैं। और जब भी आप मोबिल ऑयल डालें तो जला हुआ बिल्कुल नहीं डालना है आपको। और थोड़ा सा इसको घुमा करके रमा कर दे। और चलिए नीचे वाला जो बेरिंग है उसमें हम भर देते हैं, ग्रीस भर के इसको पैक कर लेते हैं। अब पैक करने के बाद इसको चला करके चेक करेंगे। और आपको इसमें पंखे पे एक चीज़ की मैं बार बार आपको दोहरा रहा हूँ दोस्तों कि चोट नहीं मारना है। तो यहाँ पे देखिए हम इसको कवर पे हमने पैक कर दिया ताकि आपका समय बच सके, क्योंकि फिटिंग का जो है समय बर्बाद ज़्यादा हो जाता है, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है दोस्तों। तो आप लोग को लंबी वीडियो पसंद नहीं आती है, इसलिए हमने समय आपका बचा दिया है। इसको मैंने पैक कर दिया ग्रीस भर के। अब इसको कनेक्शन करके मैं आपको चला करके दिखा देता हूँ कि हमारे साउंड में हमारा इसमें चेंजिंग हुआ है या नहीं हुआ है। तो अब सामने आपके आ जाएगा। अब चलिए इसको हम चला करके एक बार आपको चेक करा देते हैं। तो आप भी इसी तरीके से जो है अपने पंखे को ग्रीसिंग कर सकते हैं और खोल करके आसानी से आप करें। अब चलिए माइक यहाँ पे हम लगा देते हैं ताकि आपको साउंड पहले भी आपने सुना और अभी भी आपको सुना देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये जो है साउंड हमारा नॉर्मल है, कोई ज़्यादा इसमें साउंड नहीं है। अब इतना जितना होता है वही हमारे नॉर्मल साउंड इसमें आ रहा है, ये देखिए। तो ये हमारा पंखा बिल्कुल ओके हो चुका है। अभी आराम से चल जाएगा क्योंकि ग्रीस हमने नीचे भी भर दिया है। ऊपर वाला तो कवर नहीं खुल पाया था, इस वजह से हमने उसमें केवल ऑयल डाल दिया है, तो भी आराम से चल जाएगा। साउंड हमारी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो आपने देखा कितनी आसानी से इसको साउंड को रिमूव किया जा सकता है। ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि हमेशा बेरिंग ही चेंज कर दे, हर समस्या का समाधान अलग अलग होता है। तो काफ़ी हमारे मैकेनिक हैं जो इस कंडीशन में अगर पंखा जाता है तो बेरिंग को चेंज कर देते हैं। तो मेन चीज़ इसको फॉल्ट को पकड़ने की बात होता है। जो जैसी जिनकी समझ होती है उस हिसाब से काम करते हैं। तो आप अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा। हमने आपको बता दिया है किस तरीके से पंखा को खोलना है और फिट करना है। तो इस तरीके से आपको खोलना है बिना चोट मारे, ताकि आपका वाइंडिंग बच जाए। तो आज की जो छोटी सी वीडियो थी दोस्तों, जो कि हमें उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब का कोई पैसा नहीं लगता दोस्तों। और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने से हमारा मोटिवेट बनता रहता है, ताकि आपके लिए हम एक वीडियो लेकर के आते रहें। तो चलिए इसी के साथ विदा लेते हैं। हम किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और बाय बाय दोस्तों।